मित्रों, मैं योगेंद्र मुदगिल आप सभी को प्रणाम निवेदित करता हूं। और अभी जैसा कि आप लोगों को मैं देखा ही होगा टेलीविजन पर समाचारों के माध्यम से कि प्रवासी मजदूरों और स्थानीय मालिकों की कुछ गलतफहमी के कारण कुछ लॉकडाउन के अंदर निराशा उत्पन्न हुई। लेकिन जल्दी ही ये सब ठीक हो जाएगा, सरकार इसको काबू कर लेगी। और इस बीच में जैसा कि विशेषज्ञ डॉक्टरों ने बताया, टेलीविजन पर सब लोग बता ही रहे हैं कि छींक और खांसी से कोरोना का वायरस बहुत तेजी से फैलता है। तो मैं आपको आज एक घरेलू तरीका ऐसा बता रहा हूं जो आपकी खांसी और छींक को बाकायदा कंट्रोल करेगा। और विशेष तौर पर जो अस्थमा, सांस अथवा शुगर और इसके हाइपरटेंशन के मरीज हैं, उन पर यह बिल्कुल अच्छी तरह प्रभाव करेगा। आप लोगों को कोई ज्यादा कष्ट नहीं करना है। केवल 1 या 1.5 गिलास लगभग 400 ग्राम पानी आप अपनी गैस पर एक भगोने में डाल के उबाल लें। उबालने के पश्चात उसको एक लोटे में डाल लीजिएगा। लोटा इस प्रकार का रहे जैसा मैं आपको दिखा रहा हूं। इसके अंदर डाला, और ताकि आपको गर्म ना लगे, इसमें से देखिए भाप उठ रही है और ये गर्म ना लगे, और इसको अपना अपनी छाती के पास इस प्रकार से रखना है। और उसके पश्चात आप सुखासन में बैठ सकते हैं, चौकड़ी लगाकर बैठ सकते हैं, मेरे की तरह किसी चौकी पर बैठ सकते हैं। और उसके बाद आप इसको अपने आसपास ठोड़ी के पास कर लीजिए ताकि इसकी भाप आपके नाक की दिशा में रहे। और यहां पर आप भस्त्रिका प्रारंभ कर दें। जोर से सांस लें और जोर से छोड़ दें। देखिए, और ये प्राणायाम इसको यहां पर ठोड़ी के पास लगाकर आप तब तक करते रहें जब तक इसके अंदर ये भाप निकल रही है। इस प्रकार की भाप आपके श्वास तंत्र को पूरा व्यवस्थित कर देगी और आप निश्चिंत हो जाएंगे। इस बात से बिल्कुल भी खांसी या छींक आने की संभावनाएं समाप्त हो जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।